देख सकते हैं कहाँ पे बैठी हुई है, मौसम एंजॉय कर रही है। अब कौवा भी टंकी पर बैठ चुका है। कौवा कल भी प्यासा था, कौवा आज भी प्यासा है। यस्टरडे क्रो थ्रस्टी एंड टुडे क्रो थ्रस्टी, एवरी डे इज थ्रस्टी। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।